बासित, अब्दुल बासित, बासित, हाँ बासित, बाहर आओ, बाहर आओ, बहुत याद है, I miss you, I miss you, I hate you, I need, निकल जा, जूती, अरे मैं चप्पल। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप सभी लोग। मैं आपका भाई अब्दुल बासित, आप देख रहे हो अब्दुल बासित व्लॉग्स। गाइस आज ना हम अपनी न्यू फ्रिज लेने जा रहे हैं क्योंकि इसने हमारा साथ छोड़ दिया। 13 साल इसने यूज किया हमने इसको। अब हम ऊपर जाते हैं और पैसे लाते हैं। गाइस ये है मेरी यूट्यूब इनकम। गाइस मैं ऐसा बोल सकता, आप अपना प्यार दिखाएं, जल्दी से अपना प्यार दिखाएं और मेरे चैनल अब्दुल बासित व्लॉग्स को 1000 सब्सक्राइबर तक पहुंचा दें। तो अभी हम फ्रिज लेने चलते हैं। पैसा पैसा करती हो, पैसे से क्या करती हो। कर दिया स्टार्ट। गाइस यहाँ ना कंस्ट्रक्शन हो रही है। यहाँ वो देखिए अंडरग्राउंड पुल बन रहा है। कंस्ट्रक्शन DSP आई है। गाइस यहाँ बहुत रश है। गाइस यहाँ पे काम हो रहा है। यहाँ पे गाइस हम आ गए, लोड सेंटर आए हैं, चलते हैं। गाइस बहुत ज्यादा ये लोग सब आपको मिलेंगे। माइक उतार के लगा। गाइस यहाँ बहुत है, ये देखिए मैं यहाँ से करा रहा हूँ और ये कोबी चल रही है मेरे जितने वाले पापा देखते हैं। चल बोल। गाइस यहाँ प्रेशर कुकर पड़े हैं ऊपर गाड़ी के लिए। अब तो दूसरी साइड का भी दिखा दिया। गाइस वो देखो इधर आ गया, यहाँ पे कितना गाइस अगर आपको कोई चीज़ चाहिए तो लोड सेंटर में हर चीज़ मौजूद है, टीवी हर चीज़ मौजूद है, तो आप आके ले सकते हैं। ये देख सकते हैं टीवी हर चीज़। ये भी कॉपर ही है।
गाइस अब हम ना पैसे दे गाइस हम पैसे देने लगे यहाँ अंकल ये तो गाइस हमारे स्टेक ना फाइनल बुक हो गया है और ये वाले हमने बुक किया आधे पौने घंटे में घर पे पहुंच जाएंगे ये सकते हो ऊपर से माशाल्लाह और नीचे ये भी होने वाली है और एक और फ्रिज है जितनी मोटी है गाइस ये वाली माशाल्लाह फ्रिज बहुत मोटी है लेकिन ये महंगी मोटी होने के साथ साथ महंगी भी है अंदर से देख सकते हैं ये देख सकते हैं भाई ने गलती दिया मुझे मार मार के बताया देख सकते हैं कितनी और बड़ा फ्रिज राफे पूरा आ जाए गाइस ये देख सकते हैं कितने छोटे फ्रिज है अंदर राफे पूरा आ जाएगा हाँ टीवी लगी है हमारे एलईडी एक्सेस है देख सकते हैं तो अगर आप लेंगे तो आप 10% डिस्काउंट है तो 15 लीजिए हेलो अब्दुल बासित जहाँ से लेनी हो तो आपके लिए 5% डिस्काउंट है यहाँ पे थोड़ी देर बैठ जा अच्छा देखो शेयर कर रहा था मैं और मोहित आ रहे थे फिर की लाइन फिर बैठ के देख रहा कैसे हिला वो देखो मेरा कदम जाम आ गया गाने बंदे हैं इनके साथ सत्या सारी एलईडी बनी है फजूल एलईडी हैं कभी यहाँ ना आना क्योंकि फजूल एलईडी हैं फजूल काम है ये देखो फजूल नहीं फिर क्या मैं रिश्तेदारों की भैन भी मैंने आपको बड़ा के बात मैंने आपको बातों के बाद गाइस हमारी फाइनली फ्रिज बुक हो चुकी है ये वाली फ्रिज ली है गाइस फ्रिज तो आ चुकी है अब सारे ऊपर चढ़ा रहे हैं ऊपर वाले पोर्शन में ले ऐसे मूड डाउन आ रहे हैं दोबारा चढ़ा देंगे एंड ये हमारी बहुत ही बड़ी है नहीं ना पक्का पे और ये हमारी न्यू फ्रिज एक मिनट तो सारे कर दिया अगर आपको मेरा ये वाला वीडियो पसंद आया लाइक करना सब्सक्राइब करना शेयर करना कमेंट करना